हेलो दोस्तों, मैं हूं जगदीश जोशी। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम लोग एक इलेक्ट्रॉनिक्स बोर्ड, अगर हमारे पास एक पीसीबी बोर्ड है तो हम लोग उसको, अगर उसमें कोई फॉल्ट आ जाता है, चाहे वो कोई भी हो, आपके किसी टीवी का हो या फिर किसी अदर आपके किसी भी डिवाइस का, अगर आपके पास कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बोर्ड है तो उसको हम लोग किस तरीके से चेक करते हैं और किस तरीके से उसको रिपेयर करते हैं। ठीक है, तो इसको चेक करने का जो प्रोसेस होता है, अब मैं यहाँ पे क्या काम करूंगा, यहाँ पे मैं छोटे छोटे पार्ट्स में मैं आपके लिए वीडियो बना के लेके आऊंगा। आज की इस वीडियो में हम लोग डायोड को टेस्ट करेंगे कि अगर हमारे सर्किट में डायोड अगर फॉल्टी निकल आता है, डायोड अगर हमारा खराब हो जाता है तो उस डायोड को हम किस तरीके से चेक करते हैं। और उसके बाद धीरे धीरे हम लोग इन सभी कंपोनेंट्स को कवर करने वाले कि अगर कोई भी कंपोनेंट हमारा खराब हो जाता है तो उस कंपोनेंट को हम किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, अपनी पीसीबी को हम लोग किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। आपकी बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि पीसीबी बोर्ड को किस तरीके से रिपेयर किया जाता है, तो वो आपको अब हमारी आने वाली वीडियोस में जानने को मिलेगा। अपने एक प्रोजेक्ट के लिए मैंने jlcpcb.com से कुछ पीसीबीज ऑर्डर करी थी। jlcpcb.com की लार्जेस्ट प्रोटोटाइप पीसीबीज के मैन्युफैक्चरर है, तो मेरा एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहा है इस कंपनी के साथ में, और काफी बढ़िया क्वालिटी के ये पीसीबी डिजाइन करके भेजते हैं और 2 से 3 दिन के अंदर अंदर आपको डिलीवरी भी हो जाएंगी अगर आप ऑर्डर करते हैं। अगर आपको भी अगर पीसीबी डिजाइन करनी है तो एक बार आप ट्राई कर सकते हो, jlcpcb.com से पीसीबीज आप ऑर्डर कर सकते हो। बाकी मेरी वीडियोस में किस तरीके से ऑर्डर करना है, किस तरीके से गर्वर फाइल अपलोड करनी है, क्रिएट करनी है, वो सब आपको लर्न EEE में मिल जाएगा। देखिए, किसी भी पीसीबी बोर्ड में ना डायोड जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। डायोड को हम लोग एज ए रेक्टिफायर यूज करते हैं, या फिर अगर कोई रिवर्स सप्लाई आने वाली है तो उसको ब्लॉकिंग के लिए हम लोग यूज करते हैं। जैसे कि मैंने आपको सोलर प्लेट की कंडीशन में बताया था कि हम लोग वहां पे सोलर प्लेट को डैमेज ना हो जाए, उससे मतलब रिवर्स करंट से बचाने के लिए हम लोग वहां पे एक डायोड यूज करते हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे ब्लॉकिंग के लिए भी डायोड को यूज करते हैं और रेक्टिफायर करने के लिए भी हम लोग डायोड को यूज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अपने पास, अब देखिए यहाँ पे अगर आप इस पीसीबी बोर्ड में भी देखोगे ना, तो यहाँ पे देखो बहुत सारे डायोड लगे हुए हैं, अलग अलग रेंज के यहाँ पे डायोड लगे हुए हैं। अब डायोड डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा। ठीक है, जैसे कि जेनर डायोड है या फिर बहुत सारे डायोड होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या काम करने वाले, अगर मैं सिंपल आपको डायोड का, सबसे पहले तो देखो, अगर आप किसी भी पीसीबी को अगर आपको रिपेयर करना है ना, तो उससे पहले आपको उसकी वर्किंग का पता होना बहुत जरूरी है कि जिस कंपोनेंट को आप चेक कर रहे हो वो कंपोनेंट काम किस तरीके से करेगा। तो डायोड, देखो डायोड का अगर हम लोग सिंबल बनाते हैं तो वो कुछ इस तरीके का बनता है। ठीक है, ये साइड होती है अपनी प्लस यानी कि एनोड। ओके, ये साइड होती है अपनी माइनस यानी कि कैथोड। ओके, अब इसका मतलब क्या होता है, देखिए इसका मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पे एनोड की साइड में अगर आप पॉजिटिव सप्लाई देते हो, ठीक है, तो वो आपको कैथोड से मिल जाएगी। ठीक है, वो आपको आउटपुट में कैथोड से मिल जाएगा, यानी कि ये पॉजिटिव सप्लाई को आगे पास करने देता है। अगर आप लोग यहाँ पे नेगेटिव सप्लाई कनेक्ट करोगे या फिर कैथोड पे अगर आप पॉजिटिव सप्लाई कनेक्ट करोगे, अगर आपने मान के चलो कैथोड पे आपके पास एक बैटरी है, ठीक है, आपके पास एक बैटरी है और उसका पॉजिटिव टर्मिनल आपने अगर कैथोड पे कनेक्ट कर दिया, तो उस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पे डायोड की अगर आपने वर्किंग वाली वीडियो देखी हो तो वहां पे क्या होता है कि एक डिप्लेशन लेयर बन जाती है, डायोड में एक डिप्लेशन लेयर बन जाती है, एक लेयर बन जाती है बीच में, और ये यहाँ पे उस सप्लाई को ब्लॉक कर देता है, वो आगे नहीं भेजेगा। ठीक है, आगे नहीं भेजेगा। लेकिन अगर आप इसी पॉजिटिव सप्लाई को एनोड के साथ में कनेक्ट करते हो तो यहाँ पे क्या होता है, ये इसको पास कर देता है आगे, या आपको कैथोड से मिल जाएगा। ठीक है, आउटपुट में मिल जाएगा। सेम इसी तरीके से अगर आप एनोड में नेगेटिव सप्लाई कनेक्ट करते हो तो सेम डिप्लेशन लेयर बन जाती है और ये आपको आगे पास नहीं करेगा। ठीक है, सप्लाई को। तो अब हम डायोड को किस तरीके से चेक करते हैं वो आप लोग देखो। ठीक है, तो यहाँ पे अब देखो क्या होता है, कई हमारे कंपोनेंट ऐसे होते हैं, आप चाहो तो पीसीबी में भी चेक कर सकते हो। पीसीबी में आप लोग मल्टीमीटर लो, मल्टीमीटर की मदद से आप लोग पीसीबी में भी चेक कर सकते हो। लेकिन जैसे कि हम ट्रांजिस्टर है, डायोड है, कई बार क्या होता है हम लोग पीसीबी में भी चेक करते हैं उन चीज़ों को, तो हमको एक्यूरेट ये चीज़ें पता नहीं लग पाती है कि मतलब कि ये रियल में ख़राब भी है या नहीं है। ठीक है, तो हम लोगों को कई बार क्या काम करना पड़ता है कि पीसीबी में से हम लोगों को उस कंपोनेंट को निकालना पड़ता है, निकाल करके फिर हमको वो चीज़ें उस कंपोनेंट को चेक करना पड़ता है। ठीक है, तो हम लोग क्या काम करते हैं, यहाँ पे मेरे पास डायोड है, ओके, यहाँ पे मेरे पास मल्टीमीटर है। ठीक है, मल्टीमीटर को मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे डायोड का सिंबल बना हुआ है। मल्टीमीटर में अगर आप लोग ध्यान से देखो तो यहाँ पे डायोड का सिंबल बना हुआ है। ठीक है, अब ये सेलेक्ट के बटन को दबा करके मैं इसको लेके आता हूँ डायोड वाले पे। ठीक है, यहाँ पे डायोड का सिंबल है। अब हम लोग क्या काम करते हैं, ये है अपने पास मल्टीमीटर की जो प्रोब है। अब आपको पता होगा कि यहाँ पे मल्टीमीटर की जो 2 प्रोब्स होती है अपने पास, ये ब्लैक कलर की जो होती है ये नेगेटिव सप्लाई होती है और रेड कलर की जो होती है ये पॉजिटिव सप्लाई होती है। अब डायोड हमारा जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था ना,
यहाँ पे जो हमने डायोड का जो सिंबल बनाया था, अब इसमें एनोड एंड कैथोड, अब इसमें कौन सा होता है? यहाँ पे अगर आप लोग डायोड को देखो ध्यान से तो आपके डायोड में एक सिल्वर कलर की पट्टी बनी हुई रहती है यहाँ पे, ठीक है। जो सिल्वर कलर की जो पट्टी हुई रहती है और ये हर डायोड में होती है, मतलब कि आप अगर इस टाइप का अगर डायोड अगर आप चेक कर रहे हो तो उसमें क्या होगा, यहाँ पे कैथोड साइड में एक सिल्वर कलर की पट्टी बनी होती है। अब जिस तरफ सिल्वर कलर की पट्टी बनी होगी तो वो साइड हमारी कैथोड होती है और ये वाली साइड हमारी एनोड होती है, ठीक है। ये साइड एनोड होगी और ये साइड हमारी कैथोड होती है। इसको आप इस तरीके से रख दो, समझ गए। तो अब हम यहाँ पे अगर रेड वाली प्रोब को लगाएंगे, यहाँ पे अगर हम इस मल्टीमीटर की रेड वाली वायर को अगर यहाँ पे लगाते हैं और यहाँ पे अगर हम नेगेटिव वाली को लगाते हैं तो ये देखो, ये बता रहा है 0.570 वोल्ट, यहाँ पे हमको ये दिखा रहा है। ओके, ये हो गया। अब अगर मैं सेम अगर यहाँ पे रख देता हूँ इसको, ओके। अब मैं अगर इन दोनों ही प्रोब्स को इंटरचेंज कर दूँ, यानी कि जो ये ब्लैक वाली जो प्रोब है हमारी, इसको मैं लगा देता हूँ एनोड पे और रेड वाली को लगा देता हूँ कैथोड पे, तब देखो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे वोल्टेज हमको शो नहीं कर रहा है, ना ये एक्स्ट्रा वोल्टेज शो कर रहा है, ये एरर है इसमें, ओके। उसके बाद यहाँ पे मैं अगेन इसको यहाँ पे चेक करता हूँ तो देखो 0.570 यहाँ पे वोल्ट हमको दिखा रहा है, ओके। तो ये आपको पता लग गया। अगर आपका डायोड अगर सही होगा तो उस कंडीशन में आप रेड कलर की जो प्रोब होगी उसको आप एनोड पे लगाओ, ब्लैक कलर की कैथोड पे लगाओगे तो यहाँ पे आपको ये वैल्यू देगा, जैसे कि यहाँ पे दे रहा है 0.567। अगर आप इसको इंटरकनेक्ट कर दोगे, इस तरीके से चेक करोगे तो ये आपको वैल्यू नहीं देगा, ठीक है। जो वोल्टेज दिखा रहा था 0.57 इस तरीके से वो नहीं दिखाएगा। अगर दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका डायोड खराब हो चुका है, आपको डायोड चेंज करना पड़ेगा। और दूसरा, आप इसको कंटिन्यूटी पे सिलेक्ट करो। कंटिन्यूटी पे सिलेक्ट करने के बाद अगर ये कंटिन्यूटी अगर इसकी बोल रही है, ठीक है, कंटिन्यूटी चेक करने पे अगर ये बीप कर रहा है आपका मल्टीमीटर या कंटिन्यूटी अगर इसकी बोल रही है तो इसका मतलब ये है कि इसमें डायोड के अंदर शॉर्ट सर्किट हो चुका है, ठीक है। जो इसके अंदर का जो अरेंजमेंट है वो आपका काम नहीं कर रही है, दोनों शॉर्ट सर्किट हो चुके हैं, यानी कि इसका कैथोड और एनोड दोनों शॉर्ट सर्किट हो चुके हैं। तो तब जाकर के ये बीप करेगा। बीप किस तरीके से करेगा, देखो इस तरीके से करेगा, ठीक है, इस तरीके से ये बीप करेगा। तो आई होप कि आपको पता लग गया होगा कि डायोड को हम किस तरीके से टेस्ट करते हैं। अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए होती है, अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड या फिर इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड अगर आपको कोई भी वीडियो किसी भी टॉपिक के बारे में जानना है, या फिर अगर आपको पीसीबी किस तरीके से रिपेयर की जाती है, वो तो खैर मैं आपको आगे बताऊंगा ही किस तरीके से। हम लोग अभी हमने डायोड को चेक कर लिया, उसके बाद हम कैपेसिटर को चेक करना सीखेंगे, ट्रांजिस्टर को चेक करना सीखेंगे और बाकी की जो आईसी है, इसमें आईसी लगी हुई रहती है, इनको हम लोग चेक करना सीखेंगे कि हम लोग इनको किस तरीके से चेक कर सकते हैं। और बिल्कुल ईजी वे में मैं आपको सारी चीजें समझाऊंगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके लाइक्स, कमेंट और शेयर हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। हम लोग मोटिवेट होते हैं आपके लिए और भी ज्यादा वीडियोस बनाने के लिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। ओके गाइस, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।